आए तो मटकी में देखने पर दोस्तों यहाँ पर कुछ बच्चे रखे हुए थे, यहाँ पर कुछ अंडे थे। और इस वाली मटकी में देखने में मुझे पता चला दोस्तों कि ये काफ़ी दिन से ये फीमेल बैठी हुई है। इस फीमेल को आप पहचान गए होंगे, ये वही फीमेल है जो रेखा जी ने हमें गिफ्ट में दी थी। और आप देख सकते हैं ये बहुत